जब बल्लू के साइकिल की चेन उखड़ जाती है और वो एम्बेसडर गाड़ी का हॉर्न सुनता है, वो उसको देख के हैरान और चौंक जाता है। तब वो साइकिल बोल के नीचे झुक जाता है और अपनी साइकिल को रिपेयर करना शुरू करता है। तब एक इंटेंस बैकग्राउंड ट्यून बजती है और जैसे ही एम्बेसडर गाड़ी ब्रेक मारकर बल्लू के बगल में रुकती है, वो ब्रेक की आवाज और जैसे बल्लू उस आती हुई गाड़ी को हल्के से पलट कर देखता है, वो हिलेरियस है। और जब अरबाज खान पूछता है, अरे भाई साहब, यह एंथनी का घर कहाँ है, तब बल्लू पलट कर उसको मनहूस खूसट खड़ूस तरीके से देखता है और तुरंत अपनी मुंडी वापस घुमा देता है। अगर उसको ऐसे ही करना था तो फिर वो पहले ही क्यों पलटा, जबकि वो जानता था कि उस गाड़ी में परेश रावल लॉटरी इंस्पेक्टर के साथ है, जिसको देखते ही वो पहले चौंक गया था और इसीलिए साइकिल ठीक करने के बहाने से अपना मुंह छुपा रहा था।